दोस्तों, इस पुल के नीचे से किसी के रोने की आवाज आती थी और वो आवाज थी बिल्ली के बच्चे की, क्योंकि बिल्ली का बच्चा गटर के पाइप के अंदर फंस गया था और वो बहुत कोशिश करने के बाद भी नहीं निकल पाता है। लेकिन वहाँ पर एक आदमी आता है और उस गटर में घुस जाता है और उस बिल्ली के बच्चे को पाइप से निकालना शुरू कर देता है। बहुत कोशिश करने के बाद वह व्यक्ति उस मासूम बिल्ली के बच्चे को पाइप से निकाल लेता है और उसे अपने घर पे ले जाता है और इस भले आदमी की वजह से इस मासूम की जान बच जाती है। इस भले आदमी के लिए लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसी और वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा लें।